नमस्कार भाई मैंने वेलकम आयुष लाइटिंग रे प्रत्येक प्रकार काम करा जाए। पिला आमर अच्छा काम करती। आज आम जाना ग्राइंडर स्विच विषय देखूँ। ये तो मेन लाइन लगे पारे ना न्यूट्रल लगे पारे जोड़ा बोर्ड रू जो करंट आसे। ये है स्पीड PD1 PD2 PD3 ये कराई आउटा रिभर्स बैक कले जो बुले।